બધાએ હિન્દીમાં બોલી છે પોઈટ્રી, તો મેં પણ હિન્દીમાં જ લખ્યું છે, પણ ગુજરાતી છોકરી છું તો પહેલાં ગુજરાતી અવાજમાં તમારી સમક્ષ વાત તો કરવી જોઈએ. तो मारू नाम है दीपिका. छोटी सी प्यारी सी और क्यूट सी लड़की. मैं आप सबको बता देती हूँ कि मैं खुद की तारीफ खुद ही कर लेती हूँ. खुद की तारीफ खुद ही कर लेती हूँ. आज मैं पहली बार कुछ परफॉर्म करने जा रही हूँ. थोड़ी सी नर्वस हूँ मगर शुरुआत तो करनी ही थी, तो आज ही क्यों नहीं. वैसे मैंने बहुत पोइट्री लिखी है सबके बारे में, मगर आज जब खुद के लिए पहली बार बोलने जा रही हूँ तो खुद से शुरुआत कर रही हूँ. तो पोइट्री कुछ इस कदर है कि जब हम दुखी होते हैं, हमारे दिल पे ना बोझ आ जाता है. हम सब चाहते हैं कि हमारे बोझ उतर जाए और हम सुकून चाहते हैं, सुकून ढूंढते हैं. तो सबका अलग अलग नज़रिया होता है सुकून पाने का. किसी के लिए कोई खास इंसान हो सकता है सुकून पाने को, तो किसी के लिए कोई शौक़ होता है उनका सुकून पाने को. तो मेरे लिए, मैं जब दुखी होती हूँ, मेरे दिल पे बोझ आता है, तो मैं क्या करती हूँ, कलम पकड़ती हूँ, कागज़ लेती हूँ और उसमें सब कुछ लिख डालती हूँ. और उसमें से निकल के जो निखार आता है उसकी तो क्या ही बात करूँ. मैंने आप सबको पहले ही कहा, खुद की तारीफ खुद ही कर लेती हूँ. तो मेरी पोइट्री की शुरुआत करती हूँ कि मेरे लफ्ज़ अगर तुम मुझे ना मिलते तो कैसे मैं अपने जज्बातों को बयां कर पाती, आँखों में छुपी अनकही बातों का जिक्र कर पाती. मेरे लफ्ज़ अगर तुम मुझे ना मिलते तो कैसे मैं अपने जज्बातों को बयां कर पाती, आँखों में छुपी अनकही बातों का जिक्र कर पाती. तुम्हारा होना जैसे मुझे वो सोहबत देता है जो ज़िंदगी निखारने का फिर एक मौका सजोता है. मेरे लफ्ज़ अगर तुम मुझे ना मिलते तो कहाँ जाकर मैं अपना दिल बहलाती, और कैसे मैं फिर चैन की नींद ले पाती. कैसे मैं बिखरी पड़ी ज़िंदगी को समेट पाती, और कैसे चाहत के खूबसूरत एहसास को फिर एक बार अपने दिल में जगह दे पाती. मेरे लफ्ज़ अगर तुम मुझे ना मिलते तो जिस ख्वाहिशों को मैंने सजोना है उसे शायद ही संवार पाती. जिस ख्वाहिशों को मुझे संवारना है उसे शायद ही संवार पाती, और चाहत के खूबसूरत एहसास को जैसे मैं संभाल ही ना पाती. मेरी चाहत हो तुम, मेरी आहट हो तुम, जिसने मुझे और मेरी कविता को अपने सीमित रखा, मेरी बातों को अपने सीमित रखा और अपने कागज़ों पे उन्हें जगह दी, और वो जगह ने मुझे बड़ा सुकून दिया. मेरे लफ्ज़ तुम ज़रिया हो मेरी आंखों के नूर का, तुम ज़रिया हो मेरे उस एहसास का जो मेरे दिल की गहराई तक को छू जाता है. मेरे लफ्ज़ अगर तुम मुझे ना मिलते तो कैसे मैं धुंधली पड़ी ज़िंदगी में खूबसूरत से रंग भर पाती, और कैसे आंखों की खोई हुई रोशनी में फिर एक उजाला पाती. वैसे तो मैंने बहुत कुछ पाके भी खोया है. छोटी सी उम्र में बहुत कुछ पाके भी खोया है, और भीड़ भाड़ में भी खुद को अकेला पाया है. तो मेरे लफ्ज़ अगर तुम मुझे ना मिलते तो शायद मैं बिखर जाती, और खुद को बिखरा दे मैं फिर कहाँ जाती. मेरे लफ्ज़ अगर तुम मुझे ना मिलते तो शायद मैं बिखर जाती, और खुद को बिखरा दे मैं फिर कहाँ जाती. और एक बात, मेरी मम्मी कहा करती है कि जब से मेरी बेटी दुखी हुई है, हर्ट हुई है, तब से मेरी बेटी वो हंसी हंसती नहीं है जो हंसी हंसा करती थी. मेरी बेटी वो हंसी हंसती नहीं है जो हंसी हंसा करती थी, और इससे मेरी मम्मी की हंसी गुम हो जाती है. तो इस पे कि मेरे लफ्ज़ अगर तुम मुझे ना मिलते तो कैसे मैं अपनी हंसी वापस ला पाती, और कैसे मैं अपनी मम्मी की मुस्कान को लौटा पाती. मेरे लफ्ज़ अगर तुम मुझे ना मिलते तो शायद मैं बिखर जाती, और खुद को बिखरा देख मैं फिर कहाँ जाती. आशा करती हूँ आप सबको मेरी कविता और मैं दोनों पसंद आए होंगे. अब ये थी मेरी लफ्ज़ों की, ज़िंदगी से जुड़ी लफ्ज़ों की कहानी. थैंक यू.